ठीक हूँ, सुन लेना, गलत हूँ तो छोड़ देना। आज भी
Ay, Rasul, tuhan Rabb ki taraf se jo aaya hai,
کامل ہو گیا اور نعمت بھی جو ہے وہ تمام ہو گئی. وہ نعمت جو انہوں نے کیا تھی وہی ولایت المؤمنین. تو یہ ولایت کا اعلان جو ہے وہ قدر حکم میں ہوا. ویسے بھی خداوند عالم نے بہت ساری نعمات جو ہیں اسے انسان کو نوازا ہے. اللہ کا فرمان ہے کہ میں نے جتنی نعمتیں تم پر نازل کی ہیں جتنی بھی نعمتیں میں نے تم پر نازل کی ہیں تم اس کا شمار نہیں کر سکتے, تم اس کی گنتی نہیں کر سکتے. اب اللہ نے جتنی نعمتیں دیکھیے سامنے کی بات بتا رہا ہوں کہ یہ ہماری آنکھیں ہیں اس کے سامنے پڑ گئے ہیں. آپ اندازہ کیجیے کبھی نہیں کیا ہوگا تو آپ کیجیے کہ ہر 5 سیکنڈ 10 سیکنڈ کے بعد آ کے جو ہیں وہ سبق کیے ہیں. یہ ایک قسم کی نعمت ہے. اگر نہیں ہے تو تجربہ کر کے دیکھیے. اور بچے اکثر یہ کام کرتے ہیں کبھی کبھی شرٹ لگا لیتے ہیں کہ بالکل غلط نہیں مارے گی آنکھیں نہیں چھپیں گے, ایک دوسرے کو غور سے دیکھیں گے. اور دیکھتے دیکھتے منٹ 2 منٹ گزر گئے تو ان کی آنکھیں جو ہے وہ اکڑنا شروع ہو جاتی ہیں, آنکھوں میں قسم کی آگ شروع ہو جاتی ہے, آنکھوں میں آنسو آنا شروع ہو جاتے ہیں اور بہت زیادہ ہونے کے بعد آنکھیں میں اندھیرا بھی آنا شروع ہو جاتا. تو اس کو 1 منٹ 2 منٹ سے زیادہ نہیں ہوگا اور پھر کہیں نہ کہیں پنکھے جو ہے وہ چھپک جاتے ہیں. تو یہ پنکھوں کا چھپکنا جو ہے یہ بھی ایک نعمت ہے. یہ شان جو اندر آ رہی ہے اور باہر جا رہی ہے یہ بھی خداوند عالم کی طرف سے ایک نعمت ہے. ساری زندگی میں اگر آپ کام کریں گے تو 500 ملین بار جو ہے ہم سانس لیتے ہیں اور چھوڑتے ہیں. 500 ملین یعنی 1 ملین جو ہوتا ہے وہ 10 لاکھ کا ہوتا ہے. اب گھر کو بیٹھ کے جا کے حساب کر کے اور نکالیے کہ وہ کروڑوں کے اندر اربوں کے اندر بات ہو جائے گی کہ اتنے ملین جو ہیں انسان اپنی زندگی کے اندر سانس لیتا ہے چھوڑتا ہے. ذرا سی سانس پھوٹ جائے یا ذرا سا دم اٹک جائے یا نیچے کی سانس نیچے اوپر کے اوپر ہو جائے تو انسان گھبراتا ہے. اس کے اوپر لاکھوں روپیہ جو ہے وہ خرچ ہو جاتے ہیں کہ بھائی ایسا کیوں ہو رہا ہے. مگر جب یہ نعمت سے نوازا ہے اللہ نے تو کبھی اس کے اوپر انسان جو ہے وہ اپنا خان نہیں دیتا اور یہ بات جو ہے وہ چلتی رہتی ہے. تو یہ نعمتیں جو ہیں خدا ہو جا رہی ہے. اب مولوی صاحب نے کہہ دیا کہ اللہ جو ہے نعمتوں کا حساب لے کر روح دے بشر کیا بنے گا جب اللہ کے حساب لے کر. تو میں نے اپنی جگہ پر سوچ رکھا کہ جب روزے محشر اللہ نعمتوں کا حساب دے گا اور وہ پوچھے گا ان نعمتوں کے بارے میں تو میں جواب دوں گا بارے اللہ تیرا ہی فرمان ہے کہ میری نعمتیں اتنے ہیں کہ تم اس کا شمار نہیں کر سکتے. تو جو چیز شمار میں نہیں آتی جو چیز گنتی میں نہیں آتی اس کا حساب کیسا, جو چیز گنتی میں نہیں ہے اس کا حساب نہیں. تو میں یہ جواب دوں گا مگر نگاہ قدرت آئے گی کہ کیا صبح کی نماز پڑھے تھے. آپ کہیں گے کہ موسم جو ہے وہ ٹھنڈا تھا, بستر جو تھا وہ گرم تھا, نیند کا جو غلبہ تھا اور میں سو گیا. اب ڈانٹ پڑے گی کہ صبح کی نماز نہیں ہوئی, خیر زہر کی نماز پڑے گی. تب بارے رہا بال بچوں کے لیے میں بندی زمانے میں سر گردان تھا, نہ دن دیکھا نہ رات دیکھا نہ موسم دیکھا نہ موسم کی شدت دیکھا اور میں وہ روزی کمانے میں تھا. اور روزی کماتے کماتے میں نے نماز جو ہے دوہرائی کی پسند کی. یا اللہ تیرے تو بال بچے نہیں ہیں تجھے روزی کمانے کی ضرورت نہیں ہے, میرے تو بال بچے ہیں ان کو مجھے پالنا ہے پوسنا ہے ان کا خرچ اٹھانا ہے تو اس لیے مجھے روزی کمانا ہے. اور روزی کمانے کے چکر میں نماز زہر جو ہے وہ ہے نتا ہے کہ ہم مغرب پڑے گی کہا کہ نہیں دن بھر کام کر کے روزی کمانے میں اتنا تھک گیا کہ میں تھک کے سو گیا. پھر میں کہوں گا یا اللہ تو تو تھکتا نہیں, تجھے تو تھکان نہیں ہے, اگر تو تھکتا تو معلوم پڑتا کہ تھکنا کیا ہے. تو پہلی بار صبح کی نماز نہیں پڑھی, موسم کی شدت, بستر کی گرمی ٹھنڈک, اور یا اللہ تجھے نیند نہیں آتی اس لیے تجھے پتا نہیں معلوم نیند کا کہ پھر نیند کیا ہوگی, نماز قضا ہوگی. دوپہر جو ہے روزی کمانے کے اندر اتنا سرگردان تھا کہ میں بھی نماز زہر جو ہے وہ قضا ہوگی. یا اللہ تیرے بال بچے نہیں ہیں تجھے اس بات کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے, ہمارے کوئی ذمہ داری ہے. مغرب میری اس لیے قضا ہو گئی کہ میں اتنا تھک گیا تھا اور تھک کے سو گیا, یا اللہ تو جو ہے وہ تھکتا ہے. تو میں نے سوچ کیا کہ کل جب روزے محشر یہ سوالات ہوں گے تو میں اللہ کو اس کے جواب دوں گا.
अगर वो सामने आकर पूछे और खुदा करे कि वो सामने आ जाए तो फिर तो बड़ा मजा आएगा, बड़ा दुख आएगा कि सामने के सामने जवाब, मगर वो सामने तो आता है वो ना वहां सामने आया आएगा न यहाँ सामने आया। उसने क्या किया कि यहाँ ने उनको सामने किया था उन्हें तो वहां सामने कर दे। अब जब वो ज्यादा मासूमी तुम्हारे सामने होंगे तब तुम सामने सामने ये नहीं कह सकते कि मौसम जो था वो ठंडा था, बिस्तर जो था वो गर्म था, मैं जो है थका हुआ था, रोटी के लिए सरगर्दान था, इतना थक गया था कि मैं सो गया। उन्होंने रहते दुनिया को बताया कि पड़ोसी की गवाही थी कि रात भर में 1000 तकबीरों की आवाज आती। इमाम सज्जाद जो अपने बागीचे में 500 दरख्त थे खजूर के, हर दरख्त के नीचे 2 रकअत नमाज पढ़ते थे। फिर यहूदियों के वहाँ दीगर लोगों के यहाँ जाके मेहनत मजदूरी करते थे, बच्चों के लिए रोटी भी कमाते थे। मौसम चाहे जो हो, ठंडा हो, गर्म हो, बारिश हो, बरसात हो, अल्लाह की इबादत के अंदर कभी भी फर्क नहीं पड़ता। तो इस तरीके से ये जवाब मुकदसा वहाँ जवाब देगी। तो अकेला ने गिरा ये जो सवाल होता रहेगा और उसका जो अल्लाह के पास जवाब दिया जाएगा। तो ये नेमतों के बारे में एक सलवात पढ़ दीजिए बाबा ने बोला। अब सारी बातों को छोड़कर मैं जल्दी जल्दी अपने बयान की तरफ जा रहा हूँ क्योंकि तकरीबन 20 मिनट की तकरीब तो हो चुकी है। अब सबसे बड़ी दौलत क्या है, सबसे बड़ी नेमत क्या है? वो नेमत है नेमत इत्मीनान। चाहे कितनी दौलत हो, अरबों खरबों रुपए हो, और अगर इत्मीनान नहीं तो ये दौलत जो है वो वाले जान मिल जाएगी। चाहे कितनी बड़ी सिकंदर जैसी हुकूमत हो, चारों अफसर हो, इंतजार हो, सब कुछ हो, अगर इत्मीनान नहीं है तो ये हुकूमत जो है वो मुसीबत बन जाएगी। चाहे कितना ही तुम्हारे पास दीगर जराए हो और जो दौलत और हुकूमत और शेयर के हवाले से चाहे तुम कितने ही ताकत हो, मगर इत्मीनान नहीं है तो ये शेयर जो है वो कुछ फायदे नहीं है। तो इंसान को सबसे बड़ी दौलत जो है वो इत्मीनान की है। फकीर भी है अगर उसके पास इत्मीनान है तो सबसे बड़ी दौलत है, सबसे बड़ी नहीं है। तो बारे इत्मीनान मिलेगा था तो जवाब आया कि अल्लाह में जिक्र लाए तो कौन रुकू, अल्लाह का जिक्र जो है इससे कुलू के अंदर इत्मीनान पैदा हो। अल्लाह को याद करो, उसका जिक्र करो और तुम्हें इत्मीनान अचल मिल जाएगा। अब इसका तर्जुमा हो गया कि अल्लाह को याद करो, ये तर्जुमा जो है वो गलत है। अल्लाह को याद करो, अल्लाह को याद करो नहीं, अल्लाह को याद रखो। याद करना जो है वो अलग चीज है और याद रखना जो है वो अलग चीज है। रखना जो है जैसे ये घड़ी मेरे पास है, घड़ी मैं रखता हूँ तो ये हर वक्त मेरे साथ है और ये मैंने रखी भी है, मैं इसे याद करता हूँ, इसको ध्यान में लाता हूँ क्योंकि मुझसे दूर है, कभी कभी होता है उससे खत्म हो जाता। तो याद करना और याद रखना इसके अंदर जो है वो फर्क। तो अल्लाह को याद करना नहीं, अल्लाह को याद रखना, और इसी में तुम्हारी खैरियत है कि अल्लाह को याद करो नहीं, अल्लाह को याद रखो, वरना फिर तुम याद रखो। संडे के दिन जाके अपने चर्च में 1 घंटा वो इबादत प्रार्थना के लिए की करते हैं और उसके बाद तो संडे को 10 से 11 बजे तक उन्होंने अल्लाह को याद रखा, याद किया, और उसके बाद 11 से 12, 12 से 1 और वो 1 से लेके दूसरे दिन के 1 तक 24 घंटे अल्लाह को क्या किया, बस 1 घंटा याद किया। इस बार के दिन मंडे को क्या किया, ट्यूजडे को क्या किया, रोज को क्या किया, रविवार को क्या किया, जुमा और शनिवार को क्या किया। तो हफ्ते में 1 बार याद की, महीने के अंदर 4 घंटे याद की, साल के अंदर 52 घंटे याद किया, बाकी जो वक्त है वो
ਦਾ ਆ ਗਿਆ ਨਾ ਅੱਲਾ ਕਦੀ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਆ ਗਿਆ ਨਾ ਅੱਲਾ ਔਰ ਕਦੀ ਡਰਨੇ ਨਾ ਉਹ ਤੂੰ ਨਸੂਰ ਮਿਨ ਅੱਲਾ ਯਹਾਂ ਵੀ ਆ ਜਾਏ ਨਾ ਅੱਲਾ ਔਰ ਕਿਸੀ ਨੂੰ ਦਾਤ ਦੇਣੇ ਨਾ ਉਹ ਤੂੰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਯਹਾਂ ਵੀ ਅੱਲਾ ਆ ਜਾਏਗਾ ਔਰ ਕਿਸੀ ਨੂੰ ਬਦਲਾ ਦੇਣੇ ਨਾ ਉਹ ਤੂੰ ਜਜ਼ਾ ਅੱਲਾ ਯਹਾਂ ਵੀ ਅੱਲਾ ਆ ਜਾਏਗਾ ਅਬ ਕਾਮ ਕਰਨਾ ਤੁਮੇ ਅੱਲਾ ਕੇ ਨਾਮ ਕੋਈ ਮਰ ਰਹਾ ਹੈ ਤੋ ਇੰਨਾ ਨਹੀਂ ਲਾ ਵਾਹੀ ਅੱਲਾ ये कानून कुदरत
किया तो कभी उसने कहा ऐसा तो नहीं होगा, इंसान अपनी दोनों आंखों को इस्तेमाल करता है और आंखें जो है वो एक नजर होती है, ऐसा नहीं कि दाएं दाएं आंख को देख रही है और बाएं आंख को देख रही है, ये कुछ कलर देख रही है वो कुछ कलर देख रही है वो, मगर नजर बिल्कुल एक है। तो ये इस बात की तरफ इशारा है कुदरत का कि देखो तुम्हें दो दिए हैं, इन दोनों से तमस्सुक रखना, दुनिया की चीजें देखने में, दुनिया का मुआयना करने में दोनों से तमस्सुक रखना, कहीं अपनी नादानी की वजह से एक को काफी ना समझ लेना, अगर एक को काफी समझेंगे तो तुम्हें धोखा हो जाएगा, दोनों से तमस्सुक रखेंगे तो तुम्हारी मंजिल जो है वो कामयाब हो जाएगी। एक सलवार पढ़ लीजिए बाबा का, किसी के पास एक होती है, एक है दूसरे की जगह खाली है तो उसे भी तो जरूरत महसूस होती है कि दूसरी जगह पे वो हो जाए। अब कैसे हो, उसने कहा कि चलो मौका गनीमत है, जगह खाली है, बता के बिठा देते हैं, जाकर डॉक्टर से मुलाकात की, बना के और वहां जो है उसने बिठा दिया। मजाक पर हकीकत का रंग चढ़ाया, लड़ को असल का मकान दे दिया और आग लगाकर बिठा दिया, मगर भगवान नजर जो थी वो एक ही नजर में ताड़ रहे कि ये जो है दूसरा ये आसल नहीं है, नकल है, ये मजाक पर हकीकत का रंग चढ़ा है, और वो एक नजर में ताड़ के ये कहते हैं अरे ये दुनिया की जो पुरानी आदत है कि असल की जगह पर लोगों को बना के बिठा देते, बना के बिठा देते हैं ताकि सूरत जो है बिल्कुल इंसान की खूबसूरत मालूम हो, और इस आग का तालु नूर से है। अब ये जो बना हुई है इसमें वो बात को पैदा नहीं हो, चेहरे की थोड़ी देर में खूबसूरती तो आ जाए, ऊँटों को ऐसे ही बना के बिठाने जाएगी, मगर इसमें नूर नहीं, अल्लाह ने आग में नूर दिया और पूरी आग का जो कारोबार है पूरे जिस्म में ये जो आगे हैं इसी के अंदर नूर है, बाकी और किसी मकान के ऊपर दूसरे आधा के अंदर अल्लाह ने नूर नहीं रखा, सिर्फ आंखों में नूर को रखा, और इसका कारण जो है वो नूर से आंखें गई नूर गया या नूर गया आंखें गई। एक जुमला कहने जा रहा हूं अपने जाने जाया ना जाने से, जहां से नूर का तालुक टूटा दुनिया अंधेर हो गई, और जब तक नूर का साथ रहेगा दुनिया जो है तुम्हारी रोशन आबाद रहेगी। एक सलवार पढ़ दीजिए बाबा ने बोला, जब इंसान इसको गौर करेगा, मन अरब मन असर हो
काम पड़ता है। अब एक आदमी साथ पड़ोगे दूसरे आदमी साथ कितने होंगे 14। इस नूर को खुदावंद आलम ने 14 के हवाले किया और ये नूर जो है वो 14 के साथ बड़ी हिफाजत में 14 के लिए रहता है। जब इसको जरूरत होती है ये बाहर निकलता है, नजर निकले तो कोई तस्वीर नहीं बनी। हमारी आंखों से नूर निकलता है वो जाके जिस शक्ल से जिस तस्वीर से टकरा के वापिस आता है तब जाके दिमाग की शक्ल बनती है। चाहे दीवार को देखूँ चाहे दरवाजे को देखूँ जब देखूंगा तो वहां तक ये नूर जाएगा। तब नूर जो अंदर से निकला चार पर्दों से आदमी को कोई जरूरत नहीं हुआ गया भी और आया भी। तो जब दिन में कई मरतबा सैकड़ों मरतबा ये नूर निकलता है वापिस आता है आखिर को कोई जरूरत नहीं होता। हजीद आने के रानी ये मिसाल है कि सिकंदर महादर में मौला रहकर नूर की सूर खाने दावत को जानते हैं। न सिकंदर में महादर को कोई इंतजाम किए बल्कि दीवार जो है वो शक हो जाता है और इस दीवार के शक होने में किसी को शक नहीं होना चाहिए। नूर निकला भी अब इतने हाई पावर का नूर निकला कि दीवार शक हो गई तो पेट का क्या होना चाहिए। मगर पेट को कोई जरूर नहीं हुआ तुम्हारी आंखों से इतना नूर निकलता है और वो जाके दुनिया भर के काम करता है तो तुम्हारी आंख को कोई जरूर नहीं पड़ो तो ये नूर निकलता है। अब ये नूर निकला और नूर की रफ्तार से निकला और आसमान पर पहुंचा और पूरी सैर करके फिर ये नूर जो है वापस आया और अपने मकाम को पहुंच गया। तब कहीं कोई गरज हुआ ना कोई तकलीफ तो नूर गया भी और नूर आया भी। इतनी स्पीड से गया इतनी स्पीड से आया कि जहां मकान था न उसकी गर्मी गई और जब वापिस पलट के आया तो हमारी जो बर्फों की चिलमत थी वो भी हिलती रही और नूर जो है वो जाके आ गया। तो इतनी दूर जाके नूर वापिस आ गया इसके ऊपर ताजुब नहीं होगा। हम फौरन मेराज के ऊपर रसूल की ताजुब करते हैं कि इतनी जल्दी गए इतनी जल्दी आए जिस पर भी गर्मी भी नहीं गई और दरवाजे की चूड़ी भी हिलते रहे और इतना बड़ा सात आसमानों का सफर कर गए। अगर मेराज चली जाए तो कई मंजिल से मेराज पढ़ोगी इतना तुम्हारी सफर का इतनी चीजें देखकर रसूल यू गए कि बिस्तर की गर्मी भी नहीं गई और दरवाजे की चूड़ी भी हिलते रही और जाके जो है वो फौरन आ गए। तुम्हारा नूर भी आंखों से निकलता है करोड़ों आमीन आसमान पर जाके वापस पलट के आ जाता है। तो नूर की स्पीड जो है वो अलग है। अब मेरा देखिए कल की मजलिस में मैंने आपके सामने कहा कि ये सिर्फ बनी बनाई चीज नहीं बल्कि अल्लाह ने ये पहले से ही ऐसे अल्फाज को तरकीब दिए मुरतब किया है। पेशिया हजरात जो है कहीं भी खींचतान के फजाइल के गोशे निकाल लेते हैं। मैंने कल आपके सामने मिसाल पेश की थी तुर्बत की कि तुर्बत में रब छुपा हुआ है दोनों जगह कितने हटाइए तो बीच में रब रह जाएगा। इसी तरीके से मेराज को और कीजिए कि रसूल अकरम को मेराज हुई मेराज रहेंगे जब इसका तजिया करेंगे तो इसमें हर जो है नीम आए रे अलेक और शीन ये सिर्फ मेराज नहीं है बल्कि ये तो मेरी बात का इशारा कर रहा है कि इसमें मोहम्मद की नीम है और अली की आयन है कि ये दोनों अस्ताज का पूरी दुनिया पर राज है। नीम आयन और राज ये मिलकर मेरा ये मोहम्मद और अली का पूरी दुनिया पर राज है। या दूसरा इशारा मेराज का ये कि नीम है आयन है रे है रे वह नीम है नीम से है मोहम्मद अलिफ से है अर्श रे से है रात अलिफ से है अल्लाह जीम से है जिब्रील। मतलब ये हुआ कि मोहम्मद को अर्श पर रात के वक्त अल्लाह के रूप से जिब्रील जो है जिक्र गया। ये पांच हर्फ जो है ये इस बात की तरफ इशारा करते हैं। तो अकीदा ने कि रानी इल्म आदात की रोशनी में जब चले जाएंगे तो फजीलत जो है फजीलत के एक से एक गोशे जो है वो आपके सामने आएंगे। तो ये नूर गया भी और जाकर वापिस भी आया और सात पौधों के अंदर रहकर भी इसे कोई भी नुकसान जो है वो नहीं पहुंचा आपको। अब मैं खास करके एक दो जुमले नसीहतन क्योंकि मुझे शुरुआत में कहना था मगर मजलिस जो है उसको वक्त में खत्म कर रहा। अब मैं जब नौजवानों से मुखातिब नौजवान जो है आजकल कॉलेज में पढ़
24 घंटे सियासत में रहता है, वो क्या कर रहा है, क्या पढ़ रहा है, कहाँ जा रहा है, क्या आ रहा है, वक्त उसका कैसे गुजर रहा है नहीं। जबकि दुनिया में दौलत के अंदर सबसे कीमती जो चीज है वो है दौलत, ये वक्त। सबसे कीमती दौलत जो है वो वक्त है। हर वक्त तो इनको नफीस बहुत ही कीमती चीज है। तो खास करके नौजवान के जहन को झिझोड़ना कि देखिए सिर्फ तालीम, सिर्फ तालीम, सिर्फ तालीम, तालीम के ऊपर तवज्जो दीजिए। क्योंकि इमाम हुसैन को पढ़ा लिखा हवादार पसंद है और इमाम जमाना को पढ़ा लिखा सिपाही। और नौडा कहते हैं कि अपने बच्चों को 20 बरस आगे की तालीम दो कि वो जब बड़े हो तो वो तालीम से मानस हो। हमारे जमाने में जो पढ़ाई थी आज वो नहीं है, सब पैटर्न उसका बदल गया है। आज वो पैटर्न में 20 साल के बाद नहीं होगा। तो तालीम का रोल जो है वो बदल रहा है। अब वो जमाना चले गया, पहले मामला जो है वो गाजीर और कोस से चलता था, पलट कर आ गया अब वो मिलीमीटर और किलोमीटर के अंदर, उसके अंदर सारी पैमाइश हो गई। अब मिलीमीटर के बाद जो है वो चले गई है माइक्रोमीटर, माइक्रोमीटर का जमाना आते आते अब उससे भी ज्यादा कम तेदाद के अंदर चले गई है आज का एजुकेशन नैनोमीटर। एक मिलीमीटर इंच के अंदर 25 मिलीमीटर होते हैं। एक मिलीमीटर नैनोमीटर की मैं आपको सिर्फ पैमाइश बता रहा हूँ कि एक मिलीमीटर के अंदर 1 अरब नैनोमीटर होते हैं। आज दुनिया की तालीम जो है वो नैनोमीटर के हिसाब से चल रही है। हमारा नौजवान बच्चा आज ये बस्ती में मत ये सोचिए छोटी सी बस्ती है, पिछड़ी भी बस्ती है, सादा तो की है, आज से 50 बरस पीछे वो माहौल नहीं था जो आप है। पहले दांत थे तो चने नहीं थे, चने थे तो दांत नहीं थे, अब ऐसा नहीं। अब दांत भी है चने भी नहीं है, और अगर चने नहीं है तो ऐसे लोग मुहैया हजरात हैं कि वो तुम्हें चने भी देने को तैयार है, सिर्फ तुम्हें चबाना है और उस चीज को हासिल करना है। हर साल मेरे दिल की ये ख्वाहिश है, मिंबर से मैं ऐलान कर रहा हूँ, आज मैं आपके सामने हयात में कर नहीं रहूँगा, मगर बस्ती का नौजवान ये सोचे कि हर साल हमारे यहाँ से 5 डॉक्टर, 5 इंजीनियर, 5 फिलासफर, 5 जर्नलिस्ट, 5 प्रोफेसर, इस तरीके से हमारी तरक्की होना चाहिए। ये छोटी सी बस्ती नहीं बल्कि ये बस्ती जो है वो पूरे हिंदुस्तान में ये कहकर मशहूर हो जाए कि वो बस्ती का तो बच्चा बच्चा और वहाँ सारे जो लोग हैं तो पढ़े लिखे। अगर सब मिलके बात की कोशिश करेंगे तो ये बात हो जाएगी। मोदी जी का क्या नारा है, सबका साथ सबका विकास। अगर सब इस मामले के अंदर आंखों में तेल डालकर काम करेंगे तो कोई दूर नहीं है कि सारा माशरा जो है वो पढ़ा लिखा हो जाएगा। तो बच्चे जो इस वक्त जो मंजिल में है उन्हें तो वहाँ और हिम्मत अफजाई कीजिए, और जो बच्चे कमजोर रहे हैं स्कूल से छोड़ के भाग जा रहे हैं कुछ तो सियासत ने मारा है, कुछ हमारी रियासत ने मारा है। सियासत के सबब से कुछ तालीम से बेपैदा रह गए हैं, कुछ हमारी रियासत के सबब से। हमारे पास कोई रियासत नहीं है, चाहे वो दीनी मदरसा हो चाहे दुनियावी तालीम हो, बस स्कूल के औकात में बच्चा पहुंचा, एक मरतबा उसने दफ्तर आकर घर में रखा कि फौरन बैट बॉल लेके बाहर निकला, या फिर वो बैट लेके फुल बैट लेके बाहर निकल जाता है या और खेलों के अंदर लग जाता है। जरा दूसरी अखबार को देखिए, वो कितनी रियाजत करते हैं, वो कितने घंटे अपनी तालीम पर देते हैं, कितना पढ़ते हैं, उतनी पढ़ाई तो हमारे यहाँ नहीं हो रही। तो खास करके नौजवान जो है वो तरक्की करेंगे, और जब पढ़ा लिखा माहौल होगा तो ये हमारा बाड़ा जो है वो मुझे गुजार हो जाएगा कि सलवार के लिए हर कोई अलग अलग
तो पैर जो है वो ज्यादा एरिया के यानी पैर जो है वो असरित है और ये असरित होने की वजह से अकड़ते हैं। मैंने कल कहा कि गुरु जो है अल्लाह को पसंद है और ये असरित में जब अकड़ते हैं तो फिर अल्लाह इनको ऐसा अकड़ाता है कि फिर अकड़ के रह जाते हैं। फिर नहना है कोई, लिबास पहना है कोई, घर तक पहुंचा है कोई, बस ये अकड़े में रहते हैं। तो ये अकड़ जो है वो अच्छी नहीं है, मगर ये अपनी असरियत पर अकड़ते हैं क्या। और जो असलियत है जो कम है वो बिल्कुल भी परवाह ना करें, क्योंकि ये मिसाल हमारे जिस्म में है कि जिस्म जो है वो असरियत में जाता है, सबसे बड़ा एरिया इसने घिरा हुआ है और आग जो है सबसे छोटी है असलियत में है। मगर ये जिस्म जो असरियत में है इसकी किस्मत में झूठे हैं, पैरों में इंसान झूठा फिरता है, असरियत वाले जो है इनकी किस्मत में झूठे हैं और असलियत में जो आग है इसकी किस्मत में नूर है और रोना है। खुदावंद आलम ने इसे नूर से लगा और इसमें नूर होने की वजह से ये पूरे चीज में की रहबरी करती है और जिसमें कोई छोड़ लग जाए तो सबसे पहले मदद को पहुंचती है, देखती है, मुआयना करती है और फिर जो भी उसको सिग्नल देना है तो आपको देती है कि इसको क्या चीज की जरूरत है। मगर ये रहबरी भी करती है, सबसे पहले पहुंच के मदद भी करती है, क्योंकि इस बात है दो और बाकी जितनी कौमें हैं वो अक्सरियत में बने ज्यादा मगर उनके काम जो है वो बड़े अलग अलग है और ये आम जो है इसका नूर का बहुत ताल्लुक है। तो अजीजा ने गिरानी एक छोटा सा वाक्य बताकर और आपकी मैं जहमत को तमाम करूंगा और फिर मैं नसायत को रूप करूंगा। मैंने आपके सामने आके चंद नुकात जो है बयान किए, बाकी जो नुकते हैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगा मैं अपनी मजलिस आपके सामने बयान करूंगा। तो खुदावंद आलम ने ये अकलियत वाली आम ली है। अब ये आग के बारे में छोटा सा वाक्य सुनिए, क्योंकि आग की मजलिस जो है और तारीख करबला जो है और करबला जो है इसमें पूरे जंग का तस्वीरा और पूरी तारीख जो है वो हमारे सामने बयान होना चाहिए, मगर इसके पहले की जो तारीख गुजरी है उस पर ही हमारी नजर होना चाहिए। एक सलवार का सहारा दीजिए ताकि आपको शेर मुसलसल हमले करता है और अपने शिकार का जो कातिल है उसको कैद कर लेता है।
प्यार रह गया कि फिर मोहम्मद ने अनफिया पलट दिया। फिर मौला ने पूछा कहा कि बाबा फिर प्यास का अलगा हो गया है। फिर मौला ने जो है वो आपके सबको भाई गले लगाया, प्यार किया, एक जान भर के पानी पिलाया और कहा कि जाओ बेटा मैदान से छोड़ के वापिस आना या रुकना जो है तो तुम्हारे लिए ठीक है। फिर मोहम्मद अनफिया ने तीसरा हमला किया और इस हमले के अंदर बहुत सारे मुखालिफीन जो थे वो फिरना रहे और सफल हुए और इसमें मोहम्मद अनफिया की बहुत गलती हो गई। जब तीसरी मरतबा पलटे तो मौला ने देखा कि मोहम्मद अनफिया बहुत गलती हो गए तो कहा कि बेटा अब जाके तुम आराम करो और आराम के बाद फिर उसको बुलाया कि अब तलवार की जंग जो है वो खत्म हो गई, अब तीर की जंग और तीरंदाजी का मामला जो है वो शुरू हो गया। उठाओ तीर और कमान और सामने जो रूप नजर आ रहा है इसकी रान पर हमला करो ताकि इस पर जो अलग बात है वो अलग भी रहे और जैसे ही अलग करेगा तो मुसलमान जो है वो कत्ल से बच जाएंगे। तो अब मोहम्मद अनफिया ने निशाना लिया और उनका निशाना जो है वो खत्म हो गया। दूसरी मरतबा मौला ने तीर नहीं चलाने दिया, कहा कि आप ये कमान और तीर और कमान सीधे जो है वो हसन के हाथ में दे दो। इमाम हसन पास वो चीज पहुंची, कहा बेटा निशाना दो। इमाम हसन ने मौला अली से पूछा कि क्या निशाना दो, कहा जो पहले निशाना खता हुआ है वो निशाना दो। उसके बाद इमाम हसन ने निशाना लिया जो मौला ने बताया था तो बिल्कुल रूह के रान के ऊपर बीचों बीच जाके तीर लगा। अभी पहला तीर पहुंचा था कि इमाम हसन ने दूसरा छोड़ा वो तीर जाके तीर पड़ा, अभी दूसरा पहुंचा था कि इमाम हसन ने तीसरा छोड़ा वो तीर उस तीर दूसरे तीर के ऊपर लगा, अभी तीसरा पहुंचा था कि इमाम हसन ने चौथा छोड़ा वो चौथा तीर जो है वो तीसरे के स्कूल पर जाके लगा। जनाब अनफिया ने रोक दिया, कहा कि रुक जाइए मैं जो समझना चाहता था वो समझ गया और ये उफ्फत जो हुई तो उनके माथे को पसीना आ गया। इस वक्त तो मौला अली को इमाम हसन को गले लगाना चाहिए था मगर अली की तालीम का अंदाज थोड़ा निराला, इमाम हसन को गले नहीं लगाया, मोहम्मद अनफिया को गले लगा कर कहते हैं कि बेटा तुम्हारे मुकाबले में जो है अगर वो तुम्हारे हम पन्ना है वो तुम्हारे बराबरी का है तुम उसे हारते हो तो तुम्हें सुरक्षा महसूस होना चाहिए मगर तुम्हारे मुकाबले में जो है वो तुमसे बड़ा है वो अगर तुम्हारा सरदार है तो तुम्हें फिर शर्मिंदा होने की जरूरत नहीं क्योंकि वो तुमसे बड़ा है और मासूम जो होता है उसे तलवे की जरूरत नहीं होती वो तलवे का मोहताज नहीं होता, तुम जो है वो गैर मासूम है। इमाम हसन जो है वो मासूम है, तुम कनीज के बेटे हो वो खातून जन्नत के बेटे हैं वो मासूम है, तुम गैर मासूम है वो तुमसे बड़ा है और मासूम का कोई भी निशाना जो है वो कभी भी खता नहीं करता। तो इसके बाद से पूरी जिंदगी जनाब मोहम्मद अनफिया ने कभी नजरें उठा के हसनैन से जो है वो बात नहीं की। तो ये तीर का निशाना था, तीर लगा वो जंग का जो है वो मामला खत्म हुआ मगर तीन मरतबा मोहम्मद अनफिया ने हमला किया और पलट के आए और तीसरी मरतबा जब आए तो मौला ने कहा कि जाओ आराम करो। एक मुनाफिक जो था जितने में तो बड़ा हमदर्द था वो सब बात का मुआयना कर रहा था वो बोल गया खैमे में मोहम्मद अनफिया पर और आके कहने लगा कि मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हारे बाबा को तुमसे प्यार नहीं है। पहली मरतबा भेजा फिर पानी पिलाया फिर दूसरी मरतबा भेजा फिर पानी पिलाया और फिर तीसरी मरतबा भेजा मगर तीसरी मरतबा जब तुम आए तो तुम्हारे को कोई शाबाशी नहीं दी, फौरन खैमे के अंदर भेज दिया। इससे लगता है कि तुम्हारे बाबा जो है वो तुमसे प्यार नहीं करते, अगर वो प्यार करते तो तुम्हें तीसरे हमले पर गले लगाते, प्यार करते, माथा चूमते, मगर मौला ने ऐसा कुछ नहीं किया, तुम्हें खैमे के अंदर भेज दिया। शायद तुम्हारे बाबा जो है हसनैन को ज्यादा प्यार करते हैं, तुम्हें प्यार नहीं करते, उन्होंने हसनैन को खैमे में बिठा रखा है और तुम्हें बार बार जो है वो मैदान में भेज रहे हैं। तीसरी मरतबा ये जो तुम्हारा नसीब और मुकद्दर अच्छा था कि तुम बच के आ गए। मोहम्मद अनफिया ने जैसे उसकी गुफ्तगू सुनी फौरन उसके तेवर बदल गए, एक मरतबा गुस्से में झड़क कर कहता है कि क्या तू मेरे बाबा पर इंसाफ और शर्म करता है, मेरे बाबा बिल्कुल बरहक हैं, वो जो भी काम करते हैं हक के साथ करते हैं। अच्छा आप बैठ के बताओ कि ये तेरा जो जिस्म है इसके अंदर जितने आगा है सर से लेकर पैर तक
कौन से आदत सबसे ज्यादा प्यार करता है? मैं सबको प्यार करता हूँ, मुझे सर भी पसंद है, मुझे आके भी पसंद है, मैं कान भी पसंद करता हूँ मेरा वो भी। अगर एक भी आदा मेरा बेकार हो जाए तो मैं खुद बेकार हो जाता हूँ, आगे चली जाए तो मैं बेकार हो जाता हूँ, कान पहरा हो जाओ मैं बेकार हो जाता हूँ, मुँह मेरा खराब हो जाए, दुकान कर जाए तो मैं बेकार हो जाता हूँ। तो मैं सारे आदा से जो है वो प्यार करता हूँ। अब उसके बाद मोहम्मद अनफिया करते हैं, कहते हैं कि सुन तू सारे आदा से प्यार करता और तू मैदान जंग भी है, आप ये बता कि तुझे कान ज्यादा पसंद है कि आंखें ज्यादा पसंद है? उसने कहा कि मुझे दोनों पसंद है। तो जनाब मोहम्मद ने कहा कि मैदान के अंदर दुश्मन की तरफ से एक तीर तेरी आंख की तरफ चला तो अब तू क्या करेगा? उसने कहा कि मैं ढाल जरूर छोड़ूंगा। जनाब अनफिया ने कहा कि अगर तेरे पास ढाल नहीं है तो क्या करेगा? कहा मैं हाथ से रोकूंगा, तेरा हाथ तो जख्मी हो जाएगा। इसने कहा हो जाए मेरा हाथ रखी आम तो बचेगी। तो उस वक्त जनाब अनफिया ने कहा कि इससे ये मालूम पड़ता है कि तू हाथ से प्यार नहीं करता, जितना प्यार तू हाथ से करता है उतना हाथ से नहीं करता, क्योंकि आम को बचाने के लिए तूने अपने हाथ कुर्बान कर दिए, तूने अपने हाथ रखी कर दी। उसने कहा ऐसा नहीं, आम जो है उसका मकाम अलग है और हाथ नहीं है इसलिए कि वो आम की हिफाजत करे। तो आम पर चलने वाला तीर जो है वो हिफाजत के लिए उसने हाथ आगे कर दी। बस मोहम्मद अनफिया ने कहा कि तूने मेरे पूरे सवाल का और तूने इतनी देर से जो तबक किया उसका पूरा जवाब जो है वो तूने अपने खुद बयान से दे दिया। जनाब हसनैन जो है वो अली की आंखें हैं और मैं अली का बाजू हूँ। तो जब आंखों पर कोई मुसीबत आएगी तो हाथ भी मदद करेगी, चाहे वो हाथ कितने भी जख्मी हो जाए, क्योंकि मोहम्मद अनफिया पूरे जख्मी हो गए। तो हसनैन जो है वो मौला अली की आंख है और मैं मौला अली का बाजू हूँ, और जब भी आंखों पर मुसीबत आएगी तो हाथ उनकी राहत के लिए, चाहे जख्मी हो जाए चाहे खत्म हो जाए, मगर हाथ उन आंखों की हिफाजत करेंगे। अल्लाह ताला ने मंजूर एक बाजू को जो है वो सिफीन में नजर आया और एक बाजू जो था वो कर्बला के अंदर माँ की मौला अली की आंख थी और मौला अली के बाजू थे। और ये बाजू उन्हें जनाब अब्बास ने इमाम हुसैन की हिफाजत के लिए कुर्बान कर दी। अजीजान मोहतरम अल्लाह ताला ने इमाम मसरूक वो मौका आ गया कि जनाब अब्बास घोड़े की हील से जब जमीन पर पहुंचे और अपने आका को आवाज दी, इमाम हुसैन जो है जनाब अब्बास के करीब पहुंचे और कि उनका सर अपने दांतों पर रखा तो अब्बास ने अपने सर को दांतों से हटा लिया, फिर इमाम हुसैन ने दांतों पर रखा, फिर अब्बास ने अपने सर को हटा लिया। तीसरी मरतबा इमाम हुसैन ने पूछा कि अब्बास ने बार बार तुम्हारे सर को दांतों पर रखा और तुम अपने सर को क्यों हटा रहे हो? Thank you.
Jangan lupa like, share, dan subscribe.
जब तक अब्बा शहीद नहीं हुए थे कोई सिपाही सोता नहीं था, यही डर सता रहा था कि अब्बा आ जाएंगे। वो 18 लाख आगे जो है वो सोई नहीं थी, इनकी जीत गया और बात ने छीन ली थी। अब वो मौका आया कि बच्चों की प्यार देखे
दूसरा हाथ जब कटा तो आवाज